खर्राटे यानी स्नोरिंग अक्सर नज़ल पासिंग में ऑब्स्ट्रक्शन या फिर वाइब्रेटिंग टिश्यू के कारण होती है, या फिर सोने की पोजीशन, लाइफस्टाइल या फिर हेल्थ इशू से जुड़ी हो सकती है। कभी कभी वेट गेन, साइड स्लीपिंग वगैरह से भी हो सकता है। लेकिन अगर ये प्रॉब्लम परसिस्ट करती है तो चलिए जानते हैं आज की वीडियो में इसके काउज और फिर होम रेमेडी के बारे में, जिससे कि आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो सके। तो हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर जेड इस्लाही और आप देख रहे हैं अपना चैनल मेडिजा। तो आज बात करने वाले हैं हम लोग स्नोरिंग यानी खर्राटे के बारे में। स्नोरिंग एक आवाज़ है जो सोए हुए इंसान की सांस लेने में आती है। ये आवाज़ ऑब्स्ट्रक्शन या फिर वाइब्रेटिंग टिश्यू के कारण होती है, जैसे कि नज़ल ब्लॉकेज, लूज थ्रोट टिश्यू या फिर टंग की पोजिशनिंग। स्नोरिंग कॉमन है, लेकिन कभी कभी ये अंडरलाइंग हेल्थ इशू का साइन भी हो सकता है, जैसे कि स्लीप एपनिया। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खर्राटे यानी कि स्नोरिंग के बारे में, जो कि दुनिया भर में लगभग 45% लोगों में ये समस्या है। वैसे स्नोरिंग सिर्फ आवाज़ नहीं है, बल्कि हमारे अंदर कुछ गड़बड़ी के संकेत हो सकते हैं। दोस्तों, क्या आपको याद है कि जब आप छोटे थे और आपके दादाजी और दादी जी खर्राटा लेती थी, उनकी खर्राटों की आवाज़ से आपकी नींद खराब हो जाया करती थी। लेकिन आज भी अगर हम बात करें, कई बार जब हम बसों में या फिर ट्रेनों में सफ़र करते हैं और हमारे आसपास या बगल में कोई अंकल और आंटी बैठी होती है या सोई होती हैं और ज़ोर ज़ोर से खर्राटे की आवाज़ आपको सुनाई देती है, तो इसकी वजह से हमें बड़ी परेशानी और मशक्क़त होती है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि ये आवाज़ है, लेकिन नहीं, हमारे अंदर कुछ प्रोसेस होता है जिसकी वजह से ये होता है। दोस्तों, जब हम सांस लेते हैं यानी नाक और गला और फेफड़ा मिल करके सांस अंदर की तरफ खींचते हैं, फिर इसको बाहर निकालते हैं। लेकिन जब ये हवा गले के उस पार्ट से गुजरती है जो कि नैरो होती है यानी कि सिकुड़ी हुई होती है, ये आवाज़ निकलती है ठीक वैसे ही जैसे कि बांसुरी के अंदर हवा फूकी जाती है और आवाज़ निकलती है। तो उम्र के साथ साथ हमारी थ्रोट मसल वीक हो जाती है और इस वजह से ये आवाज़ आती है। क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा कि बच्चे के अंदर खर्राटे की आवाज़ नहीं आती है। इसके अलावा शारीरिक बनावट पर भी असर करती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जैसे नेचुरली उनका टाइट हो जाना या उनके अंदर टाइटनेस ज़्यादा होने की वजह से खर्राटे की आवाज़ आती है। इसके अलावा जो लोग अल्कोहल या फिर कोई भी नशा करते हैं, उनके अंदर खर्राटे की आवाज़ ज़्यादातर आती है। और इसके अलावा जो लोग ओबेसिटी यानी कि मोटे होते हैं और उनके अंदर फैट काफ़ी ज़्यादा होती है, उनके अंदर भी ये प्रॉब्लम पाई जाती है कि खर्राटे की आवाज़ सुनाई देती है। क्योंकि ऐसे लोगों में थ्रोट के आसपास एक्स्ट्रा टिश्यू होते हैं, इस वजह से खर्राटे की आवाज़ आती है। जब वहाँ से वो हवा गुजरती है तो खर्राटे की आवाज़ बन करके वो आपके कानों तक गूंजती है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि अक्सर जो लोग चित ज़्यादा लेटते हैं, चित लेटने की वजह से उनके अंदर में खर्राटे की आवाज़ भी आती है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि इस चीज़ से कैसे लड़ा जाए और कैसे छुटकारा पाया जाए। तो उनमें से सबसे पहली चीज़ जो है वो है लाइफ स्टाइल के अंदर में बदलाव लाना। अगर आप ओबेसिटी हैं या ओवरवेट हैं तो सबसे पहला काम है कि अपने वज़न को कम करें, अपने हेल्थ पर
ध्यान दें। अगर आप बहुत ज़्यादा आपका जो है तो तौंद बढ़ रहा है, फैट ज़्यादा जमा हो रहा है, तो आप उसके लिए आपको फिक्रमंद होना पड़ेगा और वेट को कम करने के लिए आपको कुछ चीज़ें जो हम लोग आगे बता रहे हैं उस पर आपको ध्यान देना होगा। जिसमें से कि दूसरा है रेगुलर स्लीप पैटर्न, यानी कि हर दिन एक समय पर सोना और जागना। ये बहुत ही अच्छी आदत होती है। आपने एक अपना रूटीन बना लिया है कि हमको इतने बजे सोना है और इतने बजे जागना है, तो ये आपके हेल्थ के लिए यानी कि जो रिदम होती है उसको ठीक करती है और स्नोरिंग कम होती है उसके मुकाबले में जो कि इन चीज़ों पर अमल नहीं करते हैं। दूसरा जो इसके अंदर होता है यानी कि पीठ के बल लेटना, यानी कि अगर आप चित सोते हैं तो आपको चित नहीं, अब करवट लेकर के सोना है, क्योंकि करवट लेकर के सोने वालों में देखा जाता है कि खर्राटे कम लेते हैं। तीसरा जो है उसके अंदर ये है क्या कि रात के सोते समय भारी खाना का खाना या फिर अल्कोहल का लेना। तो दोस्तों इनसे बचने की ज़रूरत है, क्योंकि आप सोते समय जब भी खाना खाते हैं ये आपके शरीर के लिए हानिकारक है और अल्कोहल तो है ही। इसके अलावा अगर हम लोग देखें तो पर्याप्त मात्रा में पानी का पीना, यानी कि हमारे शरीर में जब पानी की कमी होती है तो उसकी वजह से भी फैट ज़्यादा बढ़ता है, और जब फैट ज़्यादा होगा बॉडी के अंदर में तो फिर स्नोरिंग का प्रॉब्लम तो रखा हुआ है। अब जो 4 नंबर में हम लोग बात करने वाले हैं वो ये है जैसे कि थ्रोट एक्सरसाइज का करना या फिर कोई एक्सपर्ट से योगा सीखना और योगा का अपने लाइफ स्टाइल में शरीक करना। तो दोस्तों नज़ल स्ट्रिप जो कि नाक के ऊपर चिपकाने के लिए पाया जाता है, अगर आपको इसके खर्राटे की आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है और स्नोरिंग का प्रॉब्लम है तो आप जो है नज़ल स्ट्रिप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि नाक के ऊपर लगाई जाती है। उसकी वजह से आपके खर्राटे में थोड़ी सुकून मिलती है। चलिए अब लास्ट में हम लोग बात करते हैं यानी कि होम रेमेडी के बारे में। तो दोस्तों आपके लिए स्नोरिंग का प्रॉब्लम में तुलसी टी यानी कि तुलसी की चाय पीने से आपके जो है तो ये प्रॉब्लम ठीक होते हैं। इसके अलावा अश्वगंधा का पाउडर जो है वो आप 1 टीस्पून अगर डेली आप ले रहे हैं उसकी वजह से भी आपके खर्राटे ठीक होते हैं। और लास्ट में आता है आपका त्रिफला, यानी कि अगर आप डेली त्रिफला को लेते हैं तो उसकी वजह से भी आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम और खर्राटे का प्रॉब्लम ये ठीक होता है। दोस्तों आज के वीडियो से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिला होगा। अगर आपको सीखने के लिए मिला है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।